हमारे साथ ये ट्रेन में क्या हो गया। दोस्तों मैं जा रहा हूँ भरतपुर से अजमेर। तो दोस्तों हम जा रहे थे आगरा फोर्ट से अजमेर एक्सप्रेस से। भरतपुर से हमारी गाड़ी ऑन टाइम पर चल चुकी थी। ट्रेन में चलते चलते पता ही नहीं चला कब शाम हो गई। तो ट्रेन में हमको मिल चुके थे एक हमारे नए साथी जो कि ये जा रहे थे जयपुर जंक्शन पर। तो गाइस नाइट में ट्रेन का कुछ ऐसा व्यू आता है और ऐसे व्यू में मेरे को वीडियोस बनाना काफी अच्छा लगता है। हमारी ट्रेन एंटर कर चुकी थी जयपुर के अंदर। जयपुर के अंदर हमने अपने साथी को बाय बोलकर आगे का सफर स्टार्ट किया। रात इतनी भी हो चुकी थी कि मुझे तो नींद भी आने लगी। ट्रेन में इतना लंबा सफर करने के बाद आखिर में हम अजमेर पहुंच ही